शटर बंद की तो बात है आज रुक जाओ नहीं बस साधन आवा तो घर पे जाना तो इसी तो होगी मुझे जाना आई गयो पानी पानी आयो मैं क्यों हो गया आयो वाह भाई आप जल्दी दुकान अमदावाद दो एक तो टेलर आयो ने तो भाई लागे ढेर मिनट बोलता वो तो आई के आई ये आपका हीरो है ये तो आए वाह भाई आपने हाजिर रागड़ी ले इन वीडियो बना दे रहा थोड़ी देर ले पकड़ हम बड़ी भरता कम नहीं पड़ी है जेल में नानक्यों में पकड़ कहीं भी आई नहीं मैं 1 घंटा पहले तो घर फ्री जाके नहीं हां करण जी बस ओके ओके भैया हवा बना दो हवा अबे वो दिया जी जूता सब लेन जाता आज भैया हटी से जागरण